मुल्क के जिस जिस कोने में भी सैलाब आया हुआ है, आप सबको गवाह बना के सबसे पहले उन लोगों से गुजारिश करना चाहता हूं कि आप अपने आप को अकेला ना समझें। पाकिस्तान में बसने वाला हर शख्स आपके साथ मौजूद है। हर साहिब ईमान आपके लिए दुआ गो है। लोगों के दिल धड़कते हैं, घरों में माएं बेटियां बहनें आपके लिए दुआ करती हैं और बड़ी जल्दी अल्लाह तबारक व तआला इस मुश्किल से निकलने के असबाब पैदा करेगा। उन लोगों को सलाम अकीदत पेश करना चाहता हूँ, वो जमातें, वो तंजीमें, पाक फौज के लोग, दीगर पाकिस्तान के इदारे, रेस्क्यू की टीमें, इन्होंने इस मुश्किल वक्त में सैलाब ज़दगान के शाना बशाना खड़े होकर उनकी खिदमत की। दुआ यह है कि अल्लाह तुम्हारी जवानियों को सलामत रखे, अल्लाह तुम्हें बेपनाह बरकतें अता